कल रात मेरी नींद टूटी तो मोहब्बत को सिरा नहीं पाया। मल जगे लिबास में मैली सी अपने काले चोले के अंदर बहुत उदास आंखों में आंसू लिए वो बिना आवाज रो रही थी। एक तो मेरी मोहब्बत से बनती नहीं, दूसरा मेरी नींद खराब हुई थी। उसे अपने पास रोते देखकर मुझे उस पर गुस्सा भी बहुत आया। बेलिहाज बेमुरव्वत होकर उसे खूब सुनाया। वो सुनती रही, रोती रही, मैं सुनाती रही, उसे कोसती रही, उसे मारती रही, वो चुपचाप मार खाती रही। अपनी नींद टूटने का दुख ही बहुत था। कितने अरसे बाद तो मेरी आंख लगी थी। कई बरसों से जागती मेरी आंखों को कुछ देर का सुकून मिला था। इस साली मोहब्बत की औकात क्या, इसने फिर से मेरी नींद तोड़ डाली थी, मेरी आंख खोल डाली थी। जी तो चाहता था इसे खत्म कर डालूं, उसकी खाली जर्द आंखों में राख भर के उसके वजूद को आग लगा डालूं और उसके जले वजूद को अपने हाथों से दफना डालूं, उसकी कब्र में सीसा भरकर उस पर खाक डालूं ताकि वो फिर किसी की भी नींद ना खराब करे, किसी ऐसे की भी जो मोहब्बत के इंतजार में बरसों जागा हो या जिसे मोहब्बत के नाम पर जिस्म की हवस ने बर्बाद किया हो। ऐसी मोहब्बत को मर जाना ही चाहिए कि मोहब्बत के लिए मोहब्बत के नाम पर मोहब्बत को मांगना मोहब्बत नहीं होता। मेरी नींद टूटी थी, बद की औकात यही थी, मैंने उसे लात दे मारी। उसका वजूद मेरी नजर से दूर जा गिरा, उसे अपने दर से बाहर निकाला और दरवाजा बंद कर डाला। वापस पलट कर अपनी आंखों को नींद के सुपुर्द कर डाला और ये नींद बहुत सुकून की थी क्योंकि इसमें मोहब्बत नहीं थी। सुबह जब आंख खुली तो दरवाजे पर दस्तक सुनी। मोहब्बत का काला चोला पकड़े सामने खाक रोब खड़ा था। उसने काला चोला मेरे सामने किया, मैंने आखिरी नजर देखा और नफी में सर हिला कर दरवाजा बंद कर दिया। मोहब्बत जा चुकी थी।